बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे एक डिफ़ेक्ट की। सुजुकी स्विफ्ट है, 2010-11 मॉडल है। इसमें ड्राइवर को या कस्टमर को रफ़ आइडल का इशू आ रहा था और ओकेजनली गाड़ी मिस फायर का रिपोर्ट कर रहे थे। और जब इसके लाइव स्ट्रीम डाटा देखा गया तो हाई लीन कंडीशन थी, जबकि कोई डीटीसी गाड़ी के ऊपर नहीं था। तो सबसे पहले इसका जो लाइव स्ट्रीम डाटा है वो आपके साथ डिस्कस कर लेते हैं। ये डाटा वैल्यूज़ आइडल आरपीएम पे रिकॉर्ड की गई थी। इसमें गाड़ी का फ्यूल सिस्टम क्लोज लूप पे है, जिसका मतलब है गाड़ी ऑक्सीजन सेंसर से फीडबैक ले रही है और फीडबैक लेते हुए गाड़ी प्रॉपर उसका इंजन रन कर रहा है फ्यूल सिस्टम। राइट नाउ इसका रेडिएटर फ़ैन ऑफ है, फ्यूल पंप ऑन है और फ्यूल कट ऑफ है। मीन के आप जब एक्सेलेटर पैडल से डिप्रेस करते हैं एक्सेलेटर को तो उस वक्त ये ऑन होता है, जो फ्यूल को बिल्कुल कट करा देता है। क्लोज थ्रॉटल पोजीशन क्योंकि आइडल पे है तो ऑन है और O2 B1S1 एक्टिव है और B1S2 इनएक्टिव है। मीन के जो लो स्ट्रीम कैटालिटिक कन्वर्टर के बाद का ऑक्सीजन सेंसर है वो इस वक्त इनएक्टिव है और कैटालिटिक कन्वर्टर से पहले जो कि फीडबैक देता है फ्यूल सिस्टम के लिए इंजन को, वो एक्टिव है। इलेक्ट्रिक लोड गाड़ी के ऊपर आने, कैलकुलेटेड लोड वैल्यू 17.65 है। ये 1300 सीसी है, काफ़ी अच्छा शो कर रहा है। इंजन जो कूलेंट टेम्परेचर ECT है वो इस वक्त 195.8 डिग्री फ़ारेनहाइट है, यानी कि अराउंड इट इज़ अराउंड 80 समथिंग डिग्री चार्ली। और अगर आप शॉर्ट टर्म फ्यूल ट्रिम देखें, STFT जिसको हम कहते हैं शॉर्ट टर्म फ्यूल ट्रिम, ये पॉजिटिव में है 10.16 और लॉन्ग टर्म फ्यूल ट्रिम है 20.31। अगर हम इसको टोटल करें तो ये तकरीबन 30.47 जाके बनती है, जो कि बहुत ज़्यादा लीन कंडीशन है। पॉजिटिव में है, नेगेटिव में नहीं है, तो लीन कंडीशन है। आगे हम देखेंगे कि लीन कंडीशन क्या है। मैप की वैल्यू 4.65 PSI में शो कर रहा है, जो कि ठीक है, एक हेल्दी इंजन की निशानी है। जो हम एक सीरीज़ कर रहे हैं लाइव डाटा स्ट्रीम के एनालिसिस के ऊपर, तो उसके ऊपर हम बात करेंगे। हाउएवर जो मैप वैल्यू है 4.65, इट शोज़ साइन ऑफ ए हेल्दी इंजन स्पीड, इंजन RPM 696 RPM है, जो कि गुड हैं इस गाड़ी के लिए। इसके डिज़ायरेबल भी तकरीबन 680 से लेके 710 730 तक एक्सेप्टेबल रेंज में है। इग्निशन एडवांस आइडल के ऊपर 10 पॉजिटिव 10 है, तो एडवांस ये एक अच्छा साइन है। इसका मतलब ये है कि गाड़ी के अंदर, इंजन के अंदर मैकेनिकल फेलियर के चांसेस बहुत कम है। अगर कोई इशू होगा तो वो ज़्यादा से ज़्यादा टैपेज का हल्का फुल्का हो सकता है। फिर इनटेक एयर टेम्परेचर जो गाड़ी का है वो 105.8 डिग्री फ़ारेनहाइट शो कर रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इनटेक एयर टेम्परेचर भी गाड़ी का ठीक है, यानी कि तकरीबन अराउंड 50 है। गाड़ी का इंजन तकरीबन 5-10 मिनट तक जब रन कर रहा हो तो 50 डिग्री 40 आराम से हो जाता है। मैप वैल्यू ज़्यादा है 9.52। अगर आप देखें मैस एयर फ्लो में, अगर हम देख रहे हैं तो मैप की वैल्यू ज़्यादा है। 1300 जो CC गाड़ियाँ हैं उनका इसके अगर हम वो देखें, इट इज़ पाउंड पर आवर है। तो सबसे पहले तो हमारा जो रेफरेंस है वो ये है कि अगर 1300 CC है तो 1.3 पाउंड्स पर सेकेंड होना चाहिए। तो ये पाउंड पर आवर में दे रहा है, इसको कन्वर्ट करके देखा जा सकता है कि मैफ की वैल्यू क्या है। राइट नाउ मैं इसको नहीं फिगर आउट कर सका। थ्रॉटल पोजीशन 0 पे है। फिर यहाँ पे हमने पहले देखा था उसमें B1 O2 SB1 O2 SB1 S2 स्ट्रीम 1 स्ट्रीम 2 या अपर स्ट्रीम और लोअर स्ट्रीम के जो है उनके वोल्टेज वैल्यू आ रही है 0.111 का मतलब ये है इस वक्त तक यहाँ पे S2 के वोल्टेज आ रहे हैं, जो कि थोड़ा सा स्ट्रेंज है कि वहाँ पे इनएक्टिव शो कर रहा है, बट यहाँ पे वोल्टेज हो सकता है ये कांस्टेंट ही रह रहे हों, तो इस वजह से उसने इसको इनएक्टिव कर दिया हो। हाउएवर कोई DTC कोई नहीं है। तो डिज़ायर्ड आइडल वैल्यू 698 है, वही उसने अचीव की हुई है। TP सेंसर के वोल्ट हैं। इंजेक्टर पल्स
जो कि एक बहुत इम्पॉर्टेंट पिड है, जो कि 2.41 शो कर रहा है ये, और 2.41 के मिली सेकेंड है। 2.41 मिली सेकेंड 1300 के लिए एक्सेप्टेबल आ जाती है, बट ये गाड़ी थोड़ा सा फ्यूल कंजम्पशन में ज़्यादा हायर एंड पे है, इसकी फ्यूल एवरेज अच्छी यकीन नहीं होगी। इसको कहीं पे होना चाहिए 2.2 जितना ये 2 के क्लोज होगी इट इज़ गोइंग टू बी बेटर, और एक अच्छी एवरेज दे सकती है। बैरोमीट्रिक प्रेशर 14.62 है, सी लेवल के ऊपर 14.7 है। जो मेरी लोकेशन है उस पर थोड़ा सा हाइट पे हूँ मैं सी लेवल से, तो अपेरेंटली 14.62 PSI बैरोमीट्रिक प्रेशर या एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ये बिल्कुल इसका मतलब इसका ये सेंसर बिल्कुल ठीक काम कर रहा है। टोटल फ्यूल ट्रिम जो शॉर्ट टर्म फ्यूल ट्रिम है और लॉन्ग टर्म फ्यूल ट्रिम है, ये उसको मिला के होती है, और ये 39.84%, इट इज़ अ वेरी बिग वैल्यू। इसके ऊपर अमूमी तौर पे गाड़ियाँ लीन का कोड दे देती हैं, हाउएवर इस गाड़ी के अंदर कोड नहीं आया। बैटरी वोल्टेज शो करता है 13.88 वोल्ट। 13.88 वोल्ट का मतलब ये है कि अल्टरनेटर पॉजिटिवली बैटरी के ऊपर चार्जिंग वोल्टेज प्रोवाइड कर रहा है, तो दैट मीन ये एक गुड अल्टरनेटर है और बैटरी की चार्जिंग कर रहा है। स्टेप EGR फ्लो ड्यूटी, आइडल के ऊपर जनरली जो एग्जॉस्ट गैस रिसर्कुलेशन का वेल्व है वो ओपन नहीं होता, तो उस कंडीशन में तो वो ज़ीरो शो कर रहा है। इसका मतलब ये है कि ये वेल्व क्लोज पे पड़ा हुआ है। सो दिस इज़ ये इसका डाटा है जिसको हमने स्टडी किया है। लेट्स गो बैक टू आवर नोट्स और वहाँ पे फिर डिस्कस कर। तो दोबारा हम बात करेंगे कि डिफेक्ट जो है हमारा वो रफ आइडल है, ओकेजनल मिसफायर है, हाईली इन कंडीशन है विद नो DTCs। जो रफ़ आइडल है, रफ़ आइडल का मतलब ये है कि आइडल RPM अप डाउन होते हैं या गिरने की कोशिश करते हैं जब आप गाड़ी को आगे बढ़ाते हैं, या फिर आप कोई इलेक्ट्रिक की एसेसरी ऑन करते हैं, हेडलाइट्स ऑन करते हैं तो गाड़ी, या आप उसको थोड़ा सा ब्रेक लगाने के बाद जब आप गाड़ी निकालने लगते हैं तो उस वक्त को प्रॉब्लम करती है। तो जो हमारी फाइंडिंग है उसमें कि हमारी शॉर्ट टर्म फ्यूल ट्रिम और लॉन्ग टर्म फ्यूल ट्रिम बहुत हाई हैं, जिसमें हमने देखा कि वो अबव +30 के ऊपर हैं। जब साइन कोई नहीं तो इसका मतलब है प्लस है। और STFT हमने उसी में ही एनालिसिस के अंदर ये भी देखा था, इसके अंदर हमने STFT हमने बात कर ली, जो हमने चेक किया इसको STFT LTFT टोटल मिला के फ्यूल ट्रिम्स हैं प्लस अबव 30, और शॉर्ट टर्म फ्यूल ट्रिम इम्प्रूव हो जाती है जब हम 2500 RPM करते हैं, और ये स्ट्रगल करती है -2 और +5 के दरमियान में, आगे पीछे होती रहती है। तो इससे हम कुछ ना कुछ डायग्नोसिस कर सकते हैं। जो हमने लाइव स्ट्रीम जो डाटा है उसके एनालिसिस किए हैं, उसकी बेसिस पे देयर कुड बी फ्यू कंक्लूजन्स जो कि हम डायग्नोस्टिक्स कर सकते हैं इस इशू की। पहली चीज़ तो ये है कि फ्यूल ट्रिम जो हाईली पॉजिटिव हैं वो वाक़तन में रफ़ आइडल काज करती हैं, जो कि रिपोर्ट किया गया है। इसके अलावा जो हाईली पॉजिटिव फ्यूल वैल्यूज़ हैं फ्यूल ट्रिम की, वो ये इंडिकेट कर रही हैं कि इंजन जो है वो लीन फ्यूल मिक्सचर के ऊपर रन कर रहा है। लीन फ्यूल मिक्सचर क्या है कि एयर की अमाउंट ज़्यादा है और फ्यूल की अमाउंट कम है फ्यूल मिक्सचर के अंदर, या एयर की अमाउंट रिक्वायर्ड स्टोइकियोमेट्रिक रेशो के मुताबिक है, बट उसमें फ्यूल की अमाउंट कम हो गई है। 14 पार्ट एयर होनी चाहिए और 1 पार्ट फ्यूल होना चाहिए। तो इसमें या तो 14 पार्ट जो एयर है वो बढ़ के 30% बढ़ चुकी हुई है और कहीं ज़्यादा है, जबकि फ्यूल 1 पार्ट ही आ रहा है, या एयर 14 पार्ट ही है बट फ्यूल 1 पार्ट से कम होकर काफ़ी ज़्यादा कम हो गया। अब ये किस वजह से हो सकता है? इसके पॉसिबल रीज़न्स ये हैं या काजेज़ ये हैं कि या तो सिस्टम के अंदर एयर लीक है और अनमीटर्ड एयर जा रही है, जिसको जो सेंसर लगे हुए हैं एयर को मेजर करने के लिए वो उससे डिटेक्ट नहीं हो रही, और एयर डायरेक्टली इनटेक के अंदर एयर फ्यूल मिक्सचर के अंदर मिक्स हो रही है एक्स्ट्रा एयर। तो या तो ये रीज़न है, या ये रीज़न है कि एयर नॉर्मल है, उसमें कोई लीकेज नहीं है, आपका फ्यूल जो है ना कम जा रहा है बर्ने फ्यूल मिक्सचर के अंदर। या वो फ्यूल कम क्यों जा रहा है? फ्यूल स्टारवेशन की हो रही है, या तो क्लॉग्ड फ्यूल सिस्टम है, फ्यूल पंप आपका फॉल्टी है इलेक्ट्रिकली, उसकी मोटर ख़राब है, या प्रेशर बिल्डअप नहीं कर पा रहा है, या रेगुलेटर ख़राब है उसका, या फ्यूल फिल्टर क्लॉग है, या फ्यूल की लाइंस क्लॉग्ड है, या फिर जो आपके फ्यूल इंजेक्टर्स हैं उनकी मूवमेंट स्टिकी है और वो क्लॉग्ड हैं, या डस्ट उनमें आ चुका हुआ है और वो फ्यूल प्रॉपर्ली इंजेक्ट नहीं कर पा रहे।
और जब हमने 2500 आरपीएम पे फ्यूल ट्रिम का बिहेवियर देखा, लाइव स्ट्रीम डाटा के एनालिसिस किए, तो उसमें हमें क्या इंडिकेट हो रहा है कि ये हमने इस्टेब्लिश कर लिया कि ये फ्यूल का प्रॉब्लम नहीं है, ये एयर लीक का प्रॉब्लम है। कैसे हमने इस्टेब्लिश किया कि एयर के जब आइडल आरपीएम होते हैं तो आपकी जो सक्शन होती है या वैक्यूम जो बिल्ड कर रहा होता है इंजन, वो मैक्सिमम होता है, और उस वक्त जो एयर आ रही है वो उस वक्त एयर वो कम ले रहा होता है, आपका फ्लैपर जो है थ्रॉटल बॉडी का वो कम खुला होता है, हाँ, और उसमें एयर की एंट्री कम होती है। उस वक्त कोई भी एयर लीक होगी तो उस वक्त जो मैनीफोल्ड है वहाँ पे जितनी एयर होनी चाहिए वो बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्स देगी, सिस्टम को लीन कर देगी। लेकिन जैसे ही आप 2500 आरपीएम में जाते हैं तो फ्लैपर इतना ज़्यादा खुल जाता है कि वो छोटी सी एयर लीक जो होती है वो इस एयर जो एंटर अब हो रही है, जो कि एक्सेलेरेटर पैडल प्रेस करने की वजह से हो रही है, वो उसके मुकाबले में उसको बिल्कुल मैटर ही नहीं करती, उसका कोई असर ही नहीं होता आपकी एयर की। अदरवाइज जो रिक्वायर्ड एंट्री एक्सेलेरेटर पैडल जो आपने एक्सेलेरेटर प्रेस किया 2500 आरपीएम अचीव करने के लिए, वो एयर की अमाउंट इतनी ज़्यादा है कि उसके सामने ये जो आइडल के ऊपर अदरवाइज इशू दे रही थी, लीन मिक्सचर दे रही थी एयर, वो बहुत कम हो जाता है उसका इफेक्ट। जब वो कम हो जाता है तो आपका जो स्टैक्योमेट्रिक रेशो है 14.1 की, वो ऑटोमेटिकली अचीव होना शुरू हो जाती है। यही वजह है कि स्कैनर के ऊपर डाटा जब आप 2500 आरपीएम पे एसटीएफटी को चेक करते हैं तो वो इम्प्रूव होना शुरू हो जाती है और -2 से लेके +5 की रेंज में वो स्ट्रगल करना शुरू कर देती है। तो ये क्लियर इंडिकेशन है कि इट इज़ एन एयर लीक प्रॉब्लम और इसमें फ्यूल स्टार्वेशन का इशू नहीं है। फिर हम आ जाते हैं जी कि एयर लीक अगर है तो नाउ वी नीड टू सी कि जी हमने कैसे उसको वो करना है, चेक करना है। उसके लिए आप एयर लीक के टेस्ट परफॉर्म करेंगे। किस साइड पे इनटेक मैनिफोल्ड के साथ होजेस कनेक्टेड होती हैं, पीसीबी सिस्टम को जा रही होती है एक होज, एक ई वैप को जा रही होती है, उसके अलावा एक ब्रेक बूस्टर को जा रही होती है, और या कुछ और गाड़ियों में कुछ और सिस्टम भी लगे होते हैं जिनके साथ इनटेक की जो होजेस हैं वो कनेक्ट होती हैं। तो वी नीड टू सी ऑल ऑफ देम कि जी हम उनको चेक करें कि कहीं पे कोई रप्चर तो नहीं है, उनसे कोई लीकेज तो नहीं है। इसके अलावा जो एग्जॉस्ट गैस रिसर्कुलेशन जिन गाड़ियों में वेल्व लगा होता है, सिस्टम लगा होता है, अगर उनका वेल्व स्टक ओपन हो तो वो एग्जॉस्ट से कंटिन्यूसली आइडल के ऊपर ईजीआर, जैसे हमने इस गाड़ी के डाटा में भी देखा था कि वो उसकी ड्यूटी साइकिल 0% था, आइडल पे 0 ही होना चाहिए, क्योंकि आइडल पे ओपन हो जाता है तो गाड़ी को उस वक्त एयर नहीं चाहिए, भले वो एग्जॉस्ट से ही की एयर क्यों ना आ रही हो, तो आपका आइडल को रफ कर देगी। लाइकवाइज जो ईवैप का जो वेल्व है, इवेपोरेटिव वेल्व है, जो फ्यूल टैंक के अंदर वेपर बन रहे होते हैं, वो आके आपके चारकोल कैनिस्टर गाड़ी के अंदर लगा होता है, उसके अंदर जमा होना शुरू हो जाते हैं। मैं आपको इसकी थोड़ी सी वीडियो भी दिखाता हूँ डायग्नोसिस की। एयर लीक को डिटेक्ट करने के लिए एक प्रोसीजर है, अभी हम नोट्स में भी देखेंगे कि आप वाटर बॉटल के साथ वाटर स्प्रे करते हैं इन होजेस के ऊपर, इनटेक मैनिफोल्ड के जो जॉइंट्स हैं इंजन के साथ, कि वहाँ पे लीक ना हो, या जो फ्यूल इंजेक्टर हैं उधर से भी एयर एंटर हो सकती है अगर उनके अंदर लीक हो, तो वहाँ पे आप पानी स्प्रे कर सकते हैं, होजेस के ऊपर पानी स्प्रे कर सकते हैं, और फिर ऑब्जर्व करेंगे कि आपको एक पानी सक होने की आवाज़, हिसिंग साउंड मिलेगी। अगर इस तरह की कोई साउंड आपको मिल रही है तो दैट्स क्लियरली आपको इंडिकेट